ऐसे कांड से बचने के लिए भाई आपने साइकिल का चैन या ये सब देख लिया करना। पता चला तुमने रेस दिया और चैन उतर गई तो चैन नहीं, कुत्ते चमड़ी उतार लेंगे फिर। बच गया।
भैंस की आप कुत्तों ने दौड़ा दिया था। अरे यार बच गया भाई, 2 कुत्तों ने क्या कतई रेस दौड़ाया था अभी। अगर नहीं साइकिल की चैन उतर जाती ना ऐसे टाइम पे, भगवान का तो पता नहीं क्या होता। ओह गॉड ग्रेस बच गया। ऐसे कांड से बचने के लिए भाई आपने साइकिल का चैन या ये सब देख लिया करना। पता चला तुमने रेस दिया और चैन उतर गई तो चैन नहीं, कुत्ते चमड़ी उतार लेंगे फिर। थैंक गॉड किस्मत अच्छी थी, साइकिल ने भी भरपूर साथ दिया और रोड भी ठीक ठाक ही था। मैंने भगा ली साइकिल, बच गया। अब तो अपने घर के आसपास आ गया तो टेंशन नहीं है। इस एक्सपीरियंस से मैं गाइस एक बात आपको ज़रूर कहना चाहूँगा। अगर आपको लगे कि कुत्ता दौड़ाने वाला है तो आप 2 काम करो, या तो साइकिल वहीं रोक दो क्योंकि उसका ऑनर हो अगर कोई आसपास है, या फिर कुत्ते भी समझ जाते हैं कि बंदा वहीं रुक गया, इट मीन्स कि ये चोर वोर नहीं है, कोई दिक्कत नहीं है। वो भौंकेंगे लेकिन काटेंगे नहीं और ना ही दौड़ाएंगे। फिर वो चले गए, फिर साइकिल भगाओ। दूसरा, अगर आपको अपने पे और साइकिल पे और जो भी आपके पास है उससे फुल कॉन्फिडेंस है तो भाई यार दुगनी तिगनी रफ्तार में भाग लो, कुत्ते के पहुंच आने से पहले उससे स्पीड भागना। मतलब अब दोनों में से जो चॉइस आपको पसंद है आप चूज़ करो वाइजली और भाग लो। तो बस यही कहना चाहूँगा। आई होप कि आपको आज का मेरा साइकिल का ब्लॉग पसंद आया होगा, वीडियो अच्छी लगी होगी, आपने नेचर को एंजॉय किया होगा। सो नेचर के नाम पर ही एक लाइक ठोक दो, एक सब्सक्राइब ठोक दो। कमेंट में मुझे बताओ कि आपको वीडियो कैसा लगा और कभी कुत्ते को दौड़ाने वाला कोई एक्सपीरियंस आपका हुआ है कभी, तो वो इंसिडेंट भी आप मुझे शेयर कर सकते हो। मिलता है अगले वीडियो में। थैंक्स फॉर वॉचिंग, बाय बाय गाइस।